आमे पढ़छु थ्रब ऑफ नेचर माँ कौन कले मनोदन को गोटे फूल देले मदर अगेन गेव मी ए रोज एंड ए बर्ड ऑन द सेम स्टेम कौन अच्छा मदर डज दिस पॉइंटिंग टू द फ्लावर शी हैज जस्ट गिवन जस्ट दिस रिप्रेजेंट द इंडिविजुअल ये जो फूलटा देते डेम्फरे गोटे फूल अच्छी यहाँ कौन व्यक्ति को देखा सूचौची माँ कहले इट इज फॉर यू इट रिप्रेजेंट्स व्हाट यू मस्ट बिकम तुम्हारे जहाँ लक्ष्य जहाँ हवापी चाहूच ही यहाँ देखा योर एस्पिरेशन एंड ऑल दैट यू मस्ट बिकम तुम आस्पृहा आ तुम्हें जहाँ भी हवापी चाहूच ये तार प्रतीक यू मस्ट ब्लूजूम एंड ओपन लाइक दिस ये भाव तुम फुल फुटी उठब टू वाइडन एंड टू बिकम टू बी एंड टू ट्रांसफॉर्म व्हाटसेल्फ विस्तारित हो निज दशार्थ स्वरूप लाभ कर रूपांतरित हम यहाँ हूँ जे निजर एस्पिरेशन अनुसार व्यक्ति चेयर हुए केमती चेयर हुए ना कौन सी जिनस लुचिक रही पारनी कौन सी जिनस लुचिक रही पार अर्थ हूँ आम भितर जो हृदयर इच्छा अनुसार आस्पुरा अनुसार आम जीवन घटनावली घटिया को आरंभ कर गोटे लक्ष्य रखाई से लक्ष्य आड़ को जड़े टाणी हो जाऊँ जो घटनावली सब घटव जीवन में से लक्ष्य अनुरूप घटिया को आरंभ कर लक्ष्य अनुरूप घटिया माने कौन ताने मुझे जहाँ चाहूँगी मुझे जो लक्ष्य रखी आखि आगे यहाँ ही मत हवा पड़ो परिवेश उपरे परिस्थिति उपरे तार एक प्रभाव पड़ो से प्रभाव अनुसार व्यक्ति गाइडेड होगा आरंभ कर परिचालित होगा आरंभ कर दिस इज द पास्ट व्हिच हैज टू बी रिजेक्टेड जो कढ़ को देखिए कहले या अतीत थ्रोन बैकवर्ड टू एडवांस टुवर्ड्स द फ्यूचर ये आउ एक भविष्य आड़ को नहीं जीव जोटा कढ़ रही फुटी उठब आउ एक भविष्य आड़ को नब इट इज टू ब्लूजूम फोर्थ फ्रॉम द बर्डन ऑफ द पास्ट एंड टू ओपन टू द फ्यूचर जे अतीत रु बाहरी आसो भविष्य आड़ को खोली धर इट इज दिस व्हिच अवेट्स यू यहाँ तुम अपेक्षा कर रही कैन यू डू इट you will arrive there and blossom like this to be transformed you should open like this सेठी पहुँचब फुटी उठब ये भाव में रूपांतरित होटा गोटे थे जिते जड़े निजर लक्ष्य स्थिर करे जो लक्ष्य जहाँ हो पछे आम जो जगह जो विषय किसी परिचित से लक्ष्य हूँ माँ को सब मन रखा स्मरण रखा यहाँ हूँ लक्ष्य महाराज जी को पचारि केमती मन रे सब महाराज चमत्कार उत्तर देले या गुरुत्व देले से मन रे आम अन्य जिनस जो आसूची भावुचे यहाँ गुरुत्वपूर्ण भगवान को स्मरण रखा अपेक्षा तेणु भगवान पछू फेरी जाऊँच जहाँ को गुरुत्व दौचु ता सामने चली आसपाई कौन हुए समय लगे माँ थे कहू कहू कहले कहले तीव्र साधना ये अर्थटा हूँ नॉट दीज आर एग्जैक्ट वर्ड्स जे तीव्र साधना केमती दिन को मिनिमम 5-6 घंटा तुम्हें भगवान को नाम स्मरण कर भगवान को मन रख मिनिमम 6 घंटा बोली कहते जदुर मन पड़ू आम यू देखिए निजको आम रिफ्लेक्ट करवा भावा देखा आम के समय माँ को मन रखुचु के समय माँ को मन रखा वक्तृता दौचु बहुत तफात आम धरी नौ आम जो कम करूँ माँ को मन रखा दरकार नहीं बोली किंतु भितर शांत रहा स्थिर रहा कौन सी प्रतिक्रिया प्रकाश न करवा ये सब बहुत सहाय करे यह कौन करे ना जीवन लक्ष्य प्राप्ति आड़ को नहीं जाए यहाँ अब अनेक घटना जीवन में घटला व्यक्ति शिखे जे यहाँ दरकार बोली you can do it you will arrive there and blossom like this तुम यही अवस्था पहुँच कढ़ फुटला फूल अवस्था पहुँच
फुटिला फूल अवस्था हूँ रूपांतरित अवस्था कढ़े सब संभावना थाए सब संभावना थाए कढ़े आम भितर जे माँ अच्छा गोटे वार्म वार्म माने हूँ उषुम गोटे उषुम अनुभव करवा जमती ठीक से भाव में भितर जो आस्फुरार अग्नि जलुची भितर जो आस्फुरार अग्नि जलुची तार एक उत्ताप अच्छी ना नहीं से उत्ताप आम के अनुभव करूनी से उत्ताप अनुभव कले जीवन चर्या परिवर्तन को आरंभ करे जिते बड़े फील द वार्मथ ऑफ द प्रेजेंस उपस्थितिर जमती आम विभिन्न उदाहरण नवा किसी केतक सहज केतक सहज नुहे मन कहतु माँ अच्छा रूम रे आम रूम भर पशिगलु रूम भर पशिगले वी फील डिफरेंट एटा हूँ जो अग्निशिखा बार्थ ऑफ द फ्लेम जे तांकर उत्ताप सकाशे आम ये अनुभव कलु माँ को उपस्थिति सकाशे आम अनुभव कलु गोटे जिनस ठीक से ही जदि यहाँ ठीक हुए माँ कथा को बारंबार पुनरावृत्ति करुँ माँ कहले गोटे कथा मुझे कहूँ मुझे मिछ हो एक कथा जमा नुहे कहले मुझे तो सागर अच्छी कहूँ प्रकृति में तो सागर अच्छी जदि मुझे मुझे तो हृदय भीतर अच्छी प्रकृति में हृदय भीतर अच्छी जदि माँ प्रकृति हृदय भीतर अच्छा ताहले उपस्थितिर एक सुगंधी निश्चय अनुभव हो निश्चय अनुभव हो कौन से कारण सकाशे आम एक विश्वास करूनी बा विश्वास करने को भल पाऊनी बा आग्रह सृष्टि न थाए आग्रह न थाए विश्वास करने तेणु जिनस गुड़िक अलग रकम हुए आम जो साधना दरकार ये साधना हूँ सब माँ को मन रखिए माँ कहले जे आई मेट मदर ऑन माय बर्थडे and in the morning and I would see her again in the afternoon she said सकाळे मन जन्मदिन था सकाळे देखाला पुणी उपरवेला देखा करे कहले माँ कहले and like this I shall see you twice on this day I shall decorate you with a rose माँ मजार कहले तो सजे देवी गोटे फूल तो दी थर देखी I shall put it here on your shirt and you will have something to show off जे तुम देखे अनुमान को तुम गोटे गोलाप फूल दे one day I will not have much time only I will not have much time but if you come for a few minutes it is all right बराबर कल बेस समय नहीं कि कितने मिनट पे तुम आस पार जड़े बस चंपलाल स्ट्रिक्स अच्छी मो मन पकई दूसरी जन पढ़ माँ गोलाप फूल दिखती पाखक गले फूल दे जन को फूल देले जमी फूल देले से ये कहले से आसूची चंपा जानते फूल नौनी बोली माँ देवेनि बोली से माँ को कहते माँ फूल दिंतु फूल दिंतु से माँ कहले अच्छा तुम कह देरी ही डज नॉट केयर मी ही डज नॉट केयर मी मन पड़ी हाँ से गोटे की सेंटेंस कहले से सेंटेंस हूँ इफ ए बॉय फॉल्स इन लव विथ ए गर्ल ही डज नॉट केयर मी मत केयर करे चंपलाल पर कहते माँ माँ मु आपन को केयर करे हूँ बोली माँ कहते जोरे जिते बड़े we can mix with each and everyone we can participate in any event कि जायस नहीं किंतु जो मुहूर्त आमर भल पाइबार कमी जाए कारण अन्य बोही जाए बोली भल पाइबा से समय रे we lose the contact with the presence mostly केयर और केयर शब्द अर्थ कौन केयर केवल नॉट टू लूज कंटाक्ट यथेष्ट नुहे केयर शब्द अर्थ हो गुरुत्व दबा केयर जो अर्थ हूँ गुरुत्व दबा जे माँ संगे संपर्क को गुरुत्व दबा यहाँ हूँ बहुत दरकार जदि आम गुरुत्व न दौ माँ संगे संपर्क को बहुत जिनस एका संगे आम हर बस अच्छा माँ कहते पुणी दर्शन डे यहाँ हूँ व्हिच डे इज द दर्शन इज इट ए संडे माँ दिन पचारे माँ मुझे जानी आई डो नॉट नो मदर ओ यू नो नथिंग लेट मी सी
opening the notebook for appointments. If the darshan day is Sunday, I will not have much time in the afternoon. I do not think I am seeing anyone, but it does not matter. Anyway, you can come to receive a rose. ଯଦି ରବିବାର ଥାଏ ଦର୍ଶନ ଦିନ ମୋତେ ସମୟ ମିଳିବନି, ତମେ ଆସିବ, ମୁଁ ତୁମକୁ ଗୋଟେ ଫୁଲ ଦେବି। Mother, the darshan day is on a Wednesday. I saw her the notebook. ମା କହିଲେ it is all right. I will see no one on that day. ଠିକ ଅଛି, ସେଦିନ ମୁଁ କାହାକୁ ଦେଖା କରିବିନି। So on Sunday next, କେବଳ ରବିବାର ଦିନ ଦେଖା କରିବି। ମା କହିଲେ ଯେ oh it is you, ମା ଗୋଟେ ଫୁଲ ଧରିକି ମା କହିଲେ not these roses. I will get you a rose for you. Wait. I sent you a beautiful rose this morning. Did you get that rose? ସକାଳେ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଗୋଲାପ ଫୁଲ ପଠେଇଥିଲି, ପାଇଥିଲ କି? This morning, mother? Yes, this morning. I sent you a beautiful rose of 2 sets. It was a beautiful rose. ଗୋଟେ ଗୋଲାପ ଫୁଲ ଦିଟା ରଙ୍ଗର ହେଇଥିଲା, ମୁଁ ତୁମକୁ ପଠେଇଥିଲି। No, mother, today I received a rose similar to this one, but I did send it. ମା ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଫୁଲ ମୋତେ ଦେଲେ ସେମିତି ଫୁଲଟେ ପଠେଇଥିଲେ। ନା, ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଫୁଲ ପଠେଇଥିଲି। You did not receive a rose of 2 colors which varied towards pink and somewhat white. ଯେ ପିଙ୍କ ହେବ କ'ଣ କି ରଙ୍ଗ? ଗୋଲାପୀ, ଗୋଲାପୀ ରଙ୍ଗ ଆଉ ଧଳା ଏଇ ମଝି ମଝି। No, mother, not today. This morning you sent me a rose like this one, but 2 days ago I received a rose with 2 colors. ମା ଆଜି ଆପଣ ଏଭଳି ଗୋଟେ ଫୁଲ ପଠେଇଛନ୍ତି, 2 ଦିନ ତଳେ 2ଟା ରଙ୍ଗ ଥିବା ପଠେଇଛନ୍ତି। Perhaps I am mixing up the days. ମା କହିଲେ ବୋଧେ 2ଟା ଜିନିଷ ମିଶେଇ ଦେଉଛି। But in the morning when I had seen that beautiful rose with 2 different colors, I told myself, here is a rose for Mona, this is the rose for him. So it is not today I sent, but 2 days ago. 2ଟା ରଙ୍ଗ ଥିବା ଗୋଲାପ ଦେଖି କହିଲେ ଏଇଟା ମୋନା ପାଇଁ, ତାପରେ ଏଇଟା ଆଜି ନାହିଁ, 2 ଦିନ ତଳେ ପଠେଇଥିଲି। This one, the red one, is passions change into love for the divine. ଯେ human passions change into love for the divine. ଯେ ମଣିଷର ଯେଉଁ ଆବେଗ ସେ ଭଗବାନ ପ୍ରତି ଆବେଗରେ ପରିଣତ ହେଇଯିବ। It is the greatest help possible. It is the greatest help possible. ମଣିଷର ଯେଉଁ ଇମୋସନ୍ ସବୁ ରହିଛି ପ୍ରତ୍ୟେକଟା ଏମିତି କିଛି ହେବନି ବାଇ ଏ ଟଚ୍ ଷ୍ଟୋନ୍, ଗୋଟେ ମହାନ ସ୍ପର୍ଶ ଦ୍ୱାରା। All here shall be one day her sweetness ଲେଖା ହେଇଛି ଯେ ତାଙ୍କର ସ୍ପର୍ଶ ଦ୍ୱାରା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ ଜିନିଷଟା ବହୁତ ପ୍ରେମରେ। ଇମାଜିନ୍ କରିହେବ, ଆମେ ଯେଉଁମାନେ ଅଛୁ ଆମେ ଇମାଜିନ୍ କରିପାରିବା ଯେ ଆମ ଭିତରେ ବିଭିନ୍ନ ରକମ ପ୍ୟାସନ୍ ଅଛି। ହୁଏତ କାହା ପ୍ରତି ଈର୍ଷା ଅଛି, କ୍ରୋଧ ଅଛି, ସ୍ନେହ ଅଛି, ଶ୍ରଦ୍ଧା ଅଛି, ଆବେଗ ରହିଛି କେଉଁମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ରହିଛି, ସବୁଗୁଡ଼ାକ ମାଙ୍କ ପ୍ରତି ଭଲ ପାଇବାରେ ପରିଣତ ହେଇଯିବ। Not that you will be dry hearted, ଶୁଷ୍କ ହୃଦୟ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ସମଗ୍ର ଚେତନା ଭିତରେ ଏଇ ଥିବ ଯେ it has changed to the love for the mother. ସମଗ୍ର ଭିତରେ ଏଭଳି ଏକ ଅବସ୍ଥା ସବୁଠୁ ସ୍ମରଣୀୟ ଅବସ୍ଥା, ସବୁଠୁ ବେଶୀ ଆବଶ୍ୟକ ଅବସ୍ଥା। ଏଇଟା ଯଦି ଆସନ୍ତା, ସମଗ୍ର ଜୀବନ ବଞ୍ଚି ରହିବାଟା ସାର୍ଥକ ହେଇଯାଆନ୍ତା। ଏଠି ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆମେ କହିପାରିବା, ସେଇଟା ହେଉଛି ଆମେ ଯେଉଁ ଜନ୍ମ ନେଇଛୁ, ବଞ୍ଚିଛୁ, କିଛି ବର୍ଷ ବଞ୍ଚୁଛୁ, ଏଠି ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ରହିଛୁ, ଏଇ କାମଟା କରିବା ସକାଶେ ଆମେ ଅଛୁ। ଯେ ମୋର ଚିନ୍ତା, ଥଟ୍ସ, ମୋର ଫିଲିଙ୍ଗସ୍, ମୋର ଇମୋସନ୍ ସବୁ ମାଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ଯିବ। ଯେମିତି ଫୁଲଟେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଆଡ଼କୁ ମୁହଁ କରେ, ସୂର୍ଯ୍ୟମୁଖୀ ଫୁଲ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଆଡ଼କୁ ମୁହଁ କରେ ସବୁବେଳେ, ସେମିତି ଆମ ଭିତରଟା ସତରେ ଅଲଗା ରକମ ହେଇଯିବ। ହେଇପାରିବ କି? ଯଦି ଏଭଳି ଏକ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖାଯାଏ ଆଖି ଆଗରେ, ତାହେଲେ ଜୀବନରେ ବଞ୍ଚି ରହିବାଟା ସାର୍ଥକ ହେବ। ଏବଂ ଯେଉଁ କାମ କରୁଛୁ ସେ କାମ ଅଲଗା ରକମ ହେଇଯିବ। କାମ କେମିତି ଅଲଗା ରକମ ହେବ? କାମ କେମିତି ଅଲଗା ରକମ ହେବ? ସେ କାରଣ ହେବ ଯେ ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଯେଉଁ କାମ କରୁ ସେଥିରେ ଗୋଟେ ଇମ୍ପ୍ରେସନ୍ ଛାଡ଼ିକି ଚାଲିଯାଉ। ଇମ୍ପ୍ରେସନ୍ ବୁଝି ହେଉଛି? ଯେତେବେଳେ ଯେଉଁ କାମ କରୁ, ଯଦି ଯେଉଁମାନେ ବ୍ଲାକ୍ ମ୍ୟାଜିକ୍ କରନ୍ତି ସେମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏ ବିଷୟରେ, ସେମାନେ କ'ଣ କରିବେ, ସେ ଲୋକ ବ୍ୟବହାର କରୁଥିବା କିଛି ଗୋଟେ ରୁମାଲ କି କନା କି କିଛି
कानीरू किसी गोटे सूता एमती किसी नहीं जाती नहीं कि तापर ब्लैक मैजिक प्रयोग करते केमती एरा संभवपर हुए कारण से व्यवहार करता वस्तु से व्यक्तित्वर किसी अंश थाए ସେଇଟା ଥାଏ ତେଣୁ ଆମେ ଏଇଠୁ ରିଲିକ୍ସର ଅର୍ଥ ବୁଝିପାରିବୁ ରେଫର କରିପାରିବୁ ଯେ ଶ୍ରୀଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱର କିଛି ଅଂଶ ଟଚ୍ ରହିଛି ସେ ରିଲିକ୍ସ ଭିତରେ ମଣିଷ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ବସ୍ତୁ ବ୍ୟବହାର କରେ ସେଥିରେ ଥାଏ ଏଇଟା ଯଦି ସବୁଗୁଡ଼ାକ ବେସ୍ ହେଇଯିବ ମାଙ୍କ ପ୍ରତି ଭଲ ପାଇବା ମାଙ୍କ ପ୍ରତି ଶ୍ରଦ୍ଧା ବିଶ୍ୱାସ ଏଇଟା ଯଦି ହେଇଯିବ ଏଣ୍ଟାୟାର ଲାଇଫ୍ ୱିଲ୍ ବି ମିରାକୁଲସଲି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ ଜୀବନ ତା ସେ କହୁଛନ୍ତି human passions change into love for the divine मनुष्य जो आवेग रही आवेग आड़क जीव करुणा ना कृपा ना संभवपर हो पार सी जदि इट इज द ग्रेटेस्ट बोन मन थी प्राण प्रेम तपस्या प्राणर तपस्या अच्छी गोटे प्राणर तपस्या से लिखिं शिक्षा बही जे तार जो सहयोग मिल प्राणर कौन सिद्धि असंभव हेनी मन पड़ी यदि प्राणर सहयोग मिल कौन सी सिद्धि असंभव हेनी ता अर्थ आवेग जदि मांकाड़ को जीव आम कहू और भाइटाल फिलिंग सब भगवान काड़ को जीव ताहले किसी शक्ति साहस आसो कथा बुद्धदेव जन्म पर बापा ना कौन सुधोधन से ज्योतिष को डकैले ज्योतिष देखिले जातक करने ज्योतिष चमत्कार भाव में कहले कहले ये गोटे विशाल योगी हे कि बहुत बड़ सम्राट हे कारण दीटा जाक एका जिनस दरकार कौन विशाल प्राण शक्तिर साहाय्य दरकार तपस्या करने दरकार प्राण शक्तिर साहाय्य पुणी एका संगे संगे ये सम्राट भाव मध्य प्राण शक्तिर साहाय्य दरकार ये बुद्धदेव क्षेत्र है से केते बड़ अवतार से गले human passion change into love for the divine and the other one of two colors a little pale and which changes that is the supramental influence on the physical or the supramental influence on human passions to change them to love for the divine जदि इटा हुए supramental influence on human passions मनुष्यर ये जगह भल कर बुझा यही जगह व्यक्तिगत जो सहयोग जो कहुच्छी गोटे जगह अटकी जाऊँच साहाय्य आसूची जो अतिमांस सब्सटेंस रही अतिमांस वस्तु किसी परिवेश रही स्पंदन रही तार साहाय्य जदि आसो ह्यूमन पैशंस चेंज टू द डिवाइन ऑन इन्फ्लुएंस ऑफ द फिजिकल और द सुपरमेंटल इन्फ्लुएंस ऑन ह्यूमन पैशंस टू चेंज टू द लव फॉर द डिवाइन अतिमांस अवतरण अतिमांस स्पर्श द्वारा मनुष्यर आवेग भगवान प्रति भल पाइबार परिणत हो जो आम पढ़ू यहाँ राधास प्रेयर से गोटे विषय लिखाई मुझे तमर निजर हो जाए मुझार नहीं मु तम निजर मुझे हो जाए आम बहु लोकंर रही बहु व्यक्ति आम रही किंतु ए बहु व्यक्ति नहीं मु तम ही हो जाए निजर हो जाए एभली एक बर्निंग डिजायर डिजायर इज नॉट द राइट वर्ड बट कैन बी यूजफुल ये ठीक डिजायर जमती डिजायर भितर झड़ हुए जमती कामना वासना भितर एक्जाक्टली से भाव में मनुष्य भितर संकल्प इच्छार एक झड़ जे मुझे तमर ही हो जाए इट इज द इफेक्ट ऑफ द सुपरमेंटल for the one who is open to the supramental force which begins to touch his life the one for whom the supramental influence has already begun को मान यहाँ हम ना इट इज द इफेक्ट ऑफ द सुपरमेंटल अतिमांस चेतना शक्तिर जो आसब प्रभाव पड़ इट इज द वन हु इज ओपन टू द सुपरमेंटल फोर्स जो अतिमांस शक्ति आड़ को जाने खोली धर एवं जितेबाला अतिमांस चेतना शक्ति व्यक्ति को स्पर्श करने को आरंभ कर ये कार्य आरंभ हो कौन कौ कार्य द ह्यूमन पैशंस टर्न टू द डिवाइन मनुष्य भितर जिते आवेग से कौन हूँ ना भगवान काड़ को मुँह फेरीज माँ माँ कौन मनदा कौन करते गोटे फूलमाल नहीं
से फूलमाला हूँ ग्रेटिट्यूड फूलर माला। ग्रेटिट्यूड को फूल अमरी फूल माला गोटे नहीं दे हैव लोडेड यू विथ ग्रेटिट्यूड। तुमको तुमको कौन ग्रेटिट्यूड बोझ होगी आसला पड़ला ना कौन मन yes mother, it is very beautiful, it is a pity it does not last long। এটা সুন্দর কিন্তু রহেনি বেশি সময়, এটা মরে যায় না। This flower withers very fast, but the garland has been very well made। ফুল অল্প দিন অল্প সময় হুয়ে মরি যায়, ফুলমাটা চমৎকার কিন্তু হয়েছে। It is very beautiful। I have chosen something magnificent for you, take this, it has a beautiful color, is not it? Yes mother। যে মা গোটে ভাল ফুল দেলে সুন্দর রঙ হয়েছি, ফুলটা নিও। You understand? In a grain of dust I see all the process of the microcosm of the entire universe। Microcosm of the entire universe। माँ कहले गोटे धूली कणा भितर समग्र विश्वर संभावना से देखी पारती। In the ray of the sun is reflected the panorama of the millions of sparks and the beauty and the splendors of the entire universe। सूर्यर किरण भितर, सूर्यर रंग भितर, ज्योति भितर समग्र विश्वर सकल रकम आश्चर्य महत्वपूर्ण वस्तु निहित अच्छी। In the atom अणु भितर, in the molecules, in the drop of water जल बिंदु पर आटम पर molecule भितर I see not only their thoughts, their characteristics, but the intuition of the species। माँ कहले केवल चिंता मु देखुनी, चरित्र मु देखुनी, भीतर एक महान जातिर संभावना देखुची। The origin of the mode of development, the goal of their existence। किभଳି भाव से विकसित होती, उद्देश्य रहिबार उद्देश्य कौन, स्थितिर उद्देश्य कौन, सब देखा जाउची। The immanent divine hidden in things, जो भगवान सब भीतर रही। हिडन इन थिंग्स अर्थ होची गोटे मन अच्छी श्रीम माँ मेसेज से भगवान श्रीम कही आम कहक आसते जे भगवान खोजा कष्ट कराया पड़ोनी, दौड़ा पड़ोनी, भगवान लुचिक अच्छा कारण आम खोजा कष्ट कराया चाहूनी, कष्ट देवाई चाहूनी। एक्जाक्टली प्रत्येकटा भितर आम जो इनभोक, देयर इज ए क्वेश्चन ऑफ इनभोकिंग, आम जो इनभोक कर डाकी आनी पार, then it will be revealed। ता माने कौन डाकी आनी पारे रिविल माने कौन, ता माने होची we wait for the divine। wait माने होची अपेक्षा करिबा, wait for the divine। प्रत्येक घटना रे, प्रत्येक वस्तु रे ता जते जो भली देखा जाऊ, जो भली रिप्रेजेंट करू, ता पश्चात रे भगवान को उपस्थिति रही। प्रत्येक वस्तु जमते रिप्रेजेंट करू, जम देखा जाऊ पछे प्रत्येक घटना देखा जीव तार प्रमाण केमती मिले ना, कौन घटना जीवन में घटीगला चलीगला से बहुत कष्ट होता घटना घटला बेले 15 वर्ष अतीत होगा जो सिंगापुर कौन कर पछक फेरिक चाहब देखो से घटना सकाशे मोर इनर प्रोग्रेस के मो जीवन में केते सुविधा है। ठीक से भाव में प्रत्येक घटना पछाड़े भगवान को उपस्थित रही। हाँ, in the atom, in the molecules, in a drop of water, I see not only their thoughts, their characteristics, but the intuition of the species, the origin of its mode of development, the goal of their existence, the immanent divine hidden in things, the joy and the delight that they contain, and which moreover give an elan and the urge to discover the truth of existence। या भितर एक आवेग रही, एक उत्साह रही, वस्तु रही, भगवान को उपस्थित रही भितर ता संभावना रही। ता माने जिते आम एमती देखू से श्लोकटा कौन हो तमसा परस्तात्, तमसा परस्तात् अर्थ हो रंग उपस्थिति कौटी वेदाहमंतं पुरुषं महांतं आदित्य वर्णं तमसा परस्तात्। से महान उपस्थिति कौटी रही, जिते नेगेटिव अच्छी पश्चात से रही, परम पॉजिटिव रही, परम नेगेटिव पश्चात परम पॉजिटिव रही।
तमैव विदित्वा अतिमृत्यु वेति तांको जानिले ही अज्ञान को निश्चेतना को मृत्यु को अतिक्रम करहब न अन्य पंथा विद्यते नाय द्वितीय उपाय किसी नहीं आमे सब बेले तांका प्रेजेंस को इन्वोक करिवु सब बेले इन्वोक करिवु तांको डाकी आनिबु जो जगह रे मुंड माड़ी की तळे पड़ी जावा कथा सेठी विशाल शक्ति चली आसीबो सर्वोत्तम आविष्कार गोटे छोट बही अछि से बही रे भी ए भाषा रे लिखा अछि जितेबाला सबू शेष हो जाऊँगी सब आरंभ कर नुआ भाव में गढ़िया को आरंभ कर यही एक संभावना अच्छी आम कैन वी इनवोक इट इन प्रैक्टिकल लाइफ आम दैनंदिन जीवन में इनवोक कर आनी हम कि संभवपर कि यहाँ जे आम निजे देखू पर्सनाली गोटे प्रोग्राम रहा दरकार समस्त प्रत्येक वैरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन प्रत्येक निज गोटे इनर प्रोग्राम थी जो प्रोग्राम को जाने परस्यू कर चलती से प्रोग्राम पछपटे रियलाइज कर दैट इज आख्या के रही जमी बाजमा देह बहुत खराब है अयोध्या थिला बेले बहुत खराब है बहुत खराब है से स्वप्न देखिले दिज ब्राह्मण कह चल जीव समय हो गला से महाराज कहले मु काम आरंभ करनी जीवी कौन बहुत कम अच्छे से छाड़ी चलीगले एक्जाक्टली कौ कमटा अच्छी आम देखिलु महाराज जीवन में केते बड़ कम है आम समस्त गोटे इनर प्रोग्राम रहा दरकार ना जन्म बड़ हम कम कर बयस हो मर ये तो नॉर्मल कथा आउ जन जो एक विशाल कन्सियसनेस कंटेक्ट आसो देखो केते अर्थहीन जीवन यापन करा नुहे दिन गला वृथा कार्य रात्रि गला निदे दिन जो बाजी कम चल जाऊँ राति शोबा चल जाऊँ आम जो सकाशे आसीचु से कार्यटा हो पारुनी जमा किसी एक इनर वर्क इनर वर्क न रही जीवनटा व्यर्थ हो अर्थ किसी रही कहते इमानेंट डिवाइन जो भगवान लुचिके रही हृदय भितर गभीर रही कंटाक्ट आसवा इच्छा कर कंटाक्ट केमती आसवाई अति कम एति इच्छा जे मु तुम कंटाक्ट तुम अच्छे ना तुम कंटाक्ट आसवि केते एते बड़ जिनस अच्छी तो तार इन्फ्लुएंस आम कि फिल कर पारुनु मैन व्हिच इज नॉलेज व्हिच इज स्टिल इग्नोरेंट एंड पुअर कैन नेवर एक्वायर nor know all this in his pursuit of the mastery of the exterior domains. मनुष्यता ज्ञान बल तार अज्ञानता इन हिज व्हिच इज नॉलेज मनुष्यता ज्ञान बल जो ज्ञानटा अज्ञानता संगे समान एवं केबे भी हेले से जानी पारे नहीं जे निज भितर एभली एक प्रभु लुकायित भाव अच्छा स्तर पर स्तर देखिए से उपस्थित रही दिस सरपासेस ऑल हिज इमेजिनेशन और हिज ड्रीम ऑफ बिकमिंग मास्टर ऑफ नेचर and his terrestrial existence. जो ये वस्तु जो कंटाक्ट आसब से कल्पना करें कौ वस्तुर संपर्क से आमे ऑल इज तार सरपासेस ऑल इज इमेजिनेशन जिते कल्पना सब टपिक चलीज नथिंग विल बी इम्पॉसिबल से किसी भी असंभव हेनी केतबेले हेनी जिते वन कम्स इन कंटाक्ट विथ द प्रेजेंस इनसाइड जड़े निज भितर जे अच्छा कंटाक्ट जड़े आसो एवं आसवा को इच्छा करवा इट सेल्फ इज ए ग्रेट थिंग कंटाक्ट आसबी इच्छाटा हूँ ग्रेट थिंग एवं गोटे प्रमाण परिस्थिति कहीं डिफिकल्ट हम प्रमाण करदेवाई जे भगवान को साहाय्य बिना किसी माँ हस्तक्षेप बिना किसी बाकी सब हूँ बकवास सब बकवास तांकरी कृपा तांकरी करुणा एवं जीवन लक्ष्य हूँ जाना जीवन स्थितिर उद्देश्य हूँ से जानाटा को बाहर जीवन में प्रकाश करवा जो जानाटा जो अनुभवटा को बाह्य जीवन में प्रकाश करवा इट हैज बिकम मन प्राण शरीर प्रकाश कर इट हैज बिकम सो बैड कंडक्टर जे टिकी भी करेन्ट पास करनी ओदा काठटा को सुखिला काठरे करेन्ट पास करनी ओदा करदे पास कर प्रेम श्रद्धा भक्ति ओदा करा पड़ो मन प्राण शरीर को सो दैट द करेन्ट भीतर जो करेंट से पास कर पारिबो नथिंग विल बी इम्पॉसिबल नथिंग विल बी टेकन आउट लेफ्ट आउट
One has only to see which another sense which is within us, develop another faculty by a rigorous sadhana to discover the secrets of all existence. ଆମ ସ୍ଥିତିର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପ୍ରବଳ ତପସ୍ୟା ଦରକାର। ତପସ୍ୟାର ଏଠି ଅର୍ଥ ହେଉଛି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟଲି ଟର୍ନ ଟୁ ଦ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଇନସାଇଡ୍। ଭିତରେ ଯେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଭାବିବା। ଭିତରେ ଚିନ୍ତାର ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେବା ନୁହେଁ, ଇମୋସନ୍ ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେବା ନୁହେଁ, ବିଭିନ୍ନ ଇମୋସନ୍ ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେବ, କିନ୍ତୁ ଟୁ ରିଲାଏ ଅନ୍ ଦି ପ୍ରେଜେନ୍ସ, ଇନଭୋକ୍ କରିବା ଇନ୍ ଦ ଡେଲି ଲାଇଫ୍। ଆମେ ସେଠି ବୁଝିବୁ ଜୀବନ କେତେ ଚମତ୍କାର ହେଇଯାଉଛି।